असलम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे खैरियत से होंगे आज मैं आप लोगों को इमली की खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी बनाना सिखाऊंगी एक अलग अंदाज से तो आप लोगों ने पूरी रेसिपी को देखने और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है बहुत ही स्पेशल रेसिपी होने वाली है तो स्टेप बाय स्टेप देखते जाएं और एंजॉय करते जाएं तो सबसे पहले आप लोगों ने इमली दे देनी है ठीक है और इसको पहले आप लोगों ने खोल कर चेक कर लेना है कि ये साफ़ सुथरी है या नहीं इसके अलावा फ्रेश इमली आप लोगों ने ये दे देनी है बासी ना हो देखें फ्रेश का ये आप लोगों को पहचान हो जाए कि इसके ऊपर रेडिश सा कलर आएगा और अगर बासी होगी तो वो ब्लैक कलर की हो जाएगी तो वो आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं यूज़ करनी इसके बाद आप लोगों ने इसको एक बाउल में रख देने है और इसमें थोड़ा सा आप लोगों ने गर्म पानी डाल देने ठीक है, है? गर्म पानी डालने के बाद थोड़ा सा आप लोगों ने चम्मच की मदद से ऐसे इसको कर देना है थोड़ी देर पांच मिनट आप लोगों ने इसको रख के रहने देना है पांच मिनट मैंने इसको रखे रहने दिए अब आप लोग हाथ की मदद मतलब से ये देखें गुठियां किस कदर अलग हो रही हैं ठीक है ठीके? हाथ की मदद मतलब से अगर आप लोग मुश्किल हो तो आप लोग चम्मच की मदद मतलब से भी कर सकते हैं और ये गुठियां खुद ब खुद अलग होने लग जाएंगी अब आप लोगों ने एक छन्नी दे देनी है पैन दे देना है और इसमें इसको अच्छे तरीके से छान लेना है ठीक है तमाम पानी को आप लोगों ने छान लेना है ऐसे ऐड नहीं करना छान कर ऐड करना है तो तमाम को मैं ऐसे निकाल लूँगी उसके बाद फिर आप लोगों को लेके कर चलूँगी नेक्स्ट स्टेप की तरफ स्टेप बाय स्टेप रेसिपी देखते जाएं और फॉलो करते जाएं इनशाला आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा होगा तो माशा से तमाम इमली का पानी मैंने निकाल दिए है और गुटियों को मैंने अलग कर दिया एक प्लेट में अब आप लोग देख रहे होंगे कि कितना इमली का पानी निकला है ये देखिए माशाल्लाह से कितनी अमेजिंग तरीके से मैंने इसको बहुत अच्छे तरीके से छान लिया है अब फ्लेम को ऑन कर देंगे और इस पर इसको रख देंगे पैन को और थोड़ी देर इसको पकने देंगे माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे ये वाइट वाइट आप लोगों को इसके ऊपर नज़र आ रहा है मतलब इसमें ये पानी है अभी अब हम इसमें एक टुकड़ा अदरक का डाल देंगे इसके अलावा एक टुकड़ा आप लोगों ने दालचीनी का डाल देना है थोड़ी देर इसको मैंने पकने दिया अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे और दो चम्मच इसमें शक्कर के भी आप लोगों ने ऐड करने हैं चीनी तीन से चार चम्मच और दो चम्मच शक्कर ऐड करनी है ठीक है इससे बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा आप लोग यकीन माने आप लोगों की ये चटनी बहुत ही अमेजिंग तैयार होगी कुछ देर मैंने इसको मिक्स किया है अब हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्चें इसके अलावा इसमें काली मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे तकरीबन हाफ चम्मच और इसमें आप लोगों ने ऐड कर देना है काला नमक ये सिर्फ और सिर्फ टेस्ट के लिए होता है तो ये ये आप लोगों ने ऐड कर देने हैं तकरीबन आप लोग ये कि एक आप लोगों ने इसमें नमक चीजों को जो हम लोग घर में नॉर्मल यूज करते हैं वो नमक आप लोगों ने इसमें ऐड कर देना है अब आप लोगों ने इसको बहुत देर पकाना है उस वक्त तक पकाना है जब तक गाढ़ी ना होने लग जाए ठीक है माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे मैंने इसको 10 मिनट पकाया और अब आप लोग इसकी लुक देखेंगे ये गाढ़ापन इसमें आना शुरू हो चुका है ठीक है लेकिन मैं इसको मजीद गाढ़ा करूंगी आप लोग चाहें तो इस स्टेज पर फ्लेम को बंद कर सकते हैं तो माशाल्लाह से बहुत ही अमेजिंग तरीके से हमारी ये चटनी तैयार होने लग गई है अब आप लोगों ने इसमें डाल देने हैं थोड़े से आप लोगों ने खूबसूरती के लिए इसमें चारों मगज ऐड कर देने हैं इससे एक तो खूबसूरती आएगी और ये बहुत ही फायदेमंद होते हैं तो माशाल्लाह से तमाम चीज चीज़ों को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स किया है और हमारी ये चटनी पक के बिल्कुल तैयार हो चुकी है माशाल्लाह से ये गाढ़ी भी होने लग गई है जैसे ही हम फ्लेम को बंद करेंगे ये मजीद गाढ़ी हो जाएगी तो आप लोगों ने फ्लेम को बंद कर देना है और इसको थोड़ी देर के लिए रख देना है ताकि ये मजीद गाढ़ी हो जाए तो फ्लेम को मैंने बंद कर दिया और इसको मैं थोड़ा सा ठंडा कर रही हूँ थोड़ा सा मैंने इसको ठंडा कर दिया अब आप लोगों ने इसको निकाल लेना है तमाम चटनी को और आप आप लोग इसका गाढ़ापन देख रहे होंगे कि कितने अमेजिंग तरीके से ये हमारी चटनी तैयार हुई है की खट्टी मीठी चटनी रमजान के लिए स्पेशल रेसिपी है आप लोग इसको समोसों के साथ पकौड़ों के साथ इसके अलावा दही बड़े चना चाट तमाम चाट के साथ आप लोग इस चटनी को यूज़ कर सकते हैं बहुत ही स्पेशल ये रेसिपी है इमली की खट्टी मीठी चटनी बनाकर आप लोग रख सकते हैं ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और अब आप लोग इसकी लुक देखें कितनी अमेजिंग इसकी लुक है और कितना इसमें गाढ़ापन आ चुका है ये देखें इसकी लुक तो एक बार आप लोगों ने इस चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है अगर चटनी की रेसिपी पसंद आए लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इनशाला कब न्यू रेसिपी के साथ हाजिर होंगी तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़